Assalamu alaikum class, welcome back to online classes. Hello, how are you all? Okay class, let's start now. Unit number 1, the human body. Open page number 4. Okay, firstly I will read these pages and then explain. Okay, so take out your science books, all of you. Page number 4. The human body. Open page number 4, all of you. Firstly, I will read this and listen to me. Okay? Listen to me carefully. The human body. Unit number 1. We will start our adventure through science with you. You are a human. So let's look at the human body. Brain. We will start at the top of your body. As you know, that's where your brain is. Your brain helps you to speak and think. It helps you to balance and move. Here's how it works. Your brain is smarter than any computer ever built. It is receiving messages from your sense organs and other parts of your body all the time. It takes no time to tell your body what to do. It also makes you think and speak. The biggest part of your brain is called the cerebrum. It is divided into two halves, one on the right side, the other on the left side. The right side helps you to think about things like colors, music, and shapes. The left side helps you with all the brainy things like maths and science, words, and languages. The right side of your brain controls the left side of your body. The left side of your brain controls the right side. Now complete these two pages. Now listen to me and tell me. Look at here, all of you. What are these? Tell me some parts of bodies. You know? It's eyes, mouth, finger, head, hair, ear, nose, tongue, hand, and foot. These are parts of body. Okay? These are external parts of body. And we can see them. We can see all these parts of body. Right? These are human body parts. But some parts we have inside our body. Some parts we have inside our body. And these are called internal organs. These parts, such parts are called internal organs. Internal means wo parts jinhe hum dekh nahi sakte. We cannot see, seen from the outside of our body. These parts cannot be seen from the outside of our body. Ki jo parts hamare bahar ki taraf hum nahi dekh sakte apni body ke, wo hamare body ke andar hote hain, yani internal parts hote hain, internal organs hote hain. And they are very important for us. These are brain, heart, lungs, bones, muscles, and joints. ETC. इसके अलावा भी बहुत सारे parts होते हैं, but अभी जो हम पढ़ेंगे उनमें brain, heart, lungs, bones, muscles and joints हैं, ठीक है?
This is brain. Top of the body, in our body, top of this brain, हमारी body के part में सबसे ऊपर वाले हिस्से में brain होता है. Brain is in top of our body. Okay? It's covered with a hard cover. It's covered with a hard outer covering. It's called skull. हमारा ब्रेन जो है वो एक हार्ड कवर में सेफ होता है. उस पार्ट जिससे ये कवर होता है उसे कहते हैं स्कल. ओके एंड नाउ क्लास आवर ब्रेन हेल्प्स अस टू थिंक एंड स्पीक. हमारा ब्रेन जो है वो हमें हेल्प करता है कुछ भी सोचने के लिए. सुबह हमें जल्दी उठना है, स्कूल जाना है, तैयार होना है. सो इन तमाम चीजों के लिए हमें कौन से ऐसे पार्ट है बॉडी का जो हमें रिमेम्बर करवाता है कि अभी हमें स्कूल जाना है, हमें तैयार होना है, हमें हैंड वॉश करना है, खाना खाना है. ये सारे जो वर्क्स हैं ये हमारे कौन हमें रिमेम्बर करवाता है? इट्स आवर ब्रेन. ब्रेन हेल्प्स अस टू थिंक and speak also, think and speak also. अब हमें कहाँ क्या बोलना है, किस तरह से टीचर से बात करनी है, ये सब कुछ हमें क्या कौन बताता है? हमारा कौन सा पार्ट ऑफ बॉडी हमें हेल्प करता है स्पीक करने में? यस इट्स ब्रेन. इट्स आर ब्रेन. एंड क्लास आर ब्रेन हैज अस टू स्पीक एंड थिंक. इट इज the controlling center. Our brain is controlling center. It's control all parts of all our body. Brain is control all parts of our body. Brain hamare tamam body parts ko control karta hai. Okay, it is the controlling center like of our body parts. It is in the head. It is in the head. ये हमारे सर में होता है. It helps us to learn. It helps us to learn. जो भी हम याद करते हैं अपने स्कूल की चीजें, ये हमें learn, हमें अपने जो माइंड है, ये हमारा ब्रेन है, इसमें सेफ रहती है. हमें जब भी जरूरत होती है, हम एग्जाम्स के लिए जो भी लर्निंग करते हैं वो हमारे माइंड में, हमारे ब्रेन में सेफ हो जाती है. और जब आप पेपर करने आते हैं तो सब कुछ इसी तरह वन बाय वन क्वेश्चन आप जैसे ही पढ़ते हैं तो आप लर्न किया हुआ होता है, रिमेम्बर हो जाता है आपको, राइट, कि मैंने तो ये क्वेश्चन लर्न किया था, और आप अच्छी तरह पेपर दे देते हैं. सो ब्रेन हेल्प्स अस टू लर्न थिंग्स. ओके नाउ नेक्स्ट इट हेल्प्स अस टू अंडरस्टैंड व्हाट इज दिस, व्हाट्स द टीचर सेइंग, व्हाट्स द टीचर्स टॉपिक, राइट, क्या टीचर एक्सप्लेन कर रहे हैं, मैं जो बोल रही हूँ आप सुन रहे हैं, आप समझ रहे हैं कि हम पार्ट्स ऑफ बॉडी के बारे में बात कर रहे हैं, इंटरनल पार्ट्स ऑफ बॉडी के बारे में बात कर रहे हैं. ये सब कुछ जो है ब्रेन हमें अंडरस्टैंड करवाता है. इट हेल्प्स अस टू अंडरस्टैंड ऑल द थिंग्स. ओके इट हेल्प्स अस टू रिमेम्बर थिंग्स. रिमेम्बर थिंग्स मीन्स आज हमें हमारी छुट्टी, इट्स अ हॉलीडे, तो हॉलीडे तो आपको बहुत अच्छी तरह रिमेम्बर रहता है ना कि संडे इज द हॉलीडे, राइट, मंडे इज द वर्किंग डे. सो सुबह सुबह जल्दी से मम्मा उठा देती हैं, तो आपको पता होता है कि जब मम्मा ने उठाया स्कूल जाने के लिए, तो आप खुद ही से ब्रश करने के लिए वॉशरूम चले आते हैं, फ्रेश होते हैं, रेडी हो जाते हैं स्कूल के लिए, राइट. ये सब कुछ कौन सा पार्ट ऑफ बॉडी है जो आपको रिमेम्बर करवाता है? यस इट्स ब्रेन. ब्रेन हेल्प्स अस टू रिमेम्बर all the things, right class. Okay, and it's also control our feelings and emotions. It's also controls our feelings and emotions. Like jab hame teacher daant deti hai kisi baat par to aap sad ho jate hain, ya phir agar mama aapki koi farmaish puri nahi kare, aapki koi favorite cheez aapko khana acha na banaye, तो आप सैड हो जाते हैं, राइट.
अगर मैं कभी आपको स्टार देती हूँ, बहुत सारे स्टार्स देती हूँ स्कूल में, तो आप क्या हो जाते हैं? सैड होते हैं, हैप्पी होते हैं, हैप्पी हो जाते हैं ना? यस। जब आपको नींद आ रही होती है तो आप स्लीपी हो जाते हैं, जब आप किसी चीज से डरते हैं तो आप स्केयर्ड होते हैं, सो स्केरी। और जब हम बीमार हो जाते हैं तो फिर क्या होता है, हमारा फेस ऐसे सिक हो जाता है, राइट? सो दीज आर इमोशंस एंड फीलिंग्स, जो हम फील करते हैं, हमारे इमोशंस होते हैं वो हमारे फेस पर आ जाते हैं। दीज आर हैप्पी, सैड, सिक, मैड, स्लीपी, स्केयर्ड, और भी बहुत सारे होते हैं, बट देयर इज सम इमोशंस एंड फीलिंग्स, ओके? आवर ब्रेन हैव अस टू प्लेइंग एनी प्ले, राइट, एनी गेम, एंड आवर ब्रेन हैव अस टू स्लीप, आवर ब्रेन हैव अस टू स्टडी, राइट? ओके क्लास, एंड our brain helps us to think. Okay class, our brain, a computer is like a brain. Computer mein bhi tamam messages, tamam jo cheeze hoti hain wo save kar leta hai computer, but humans are smarter than computers. Computers are very smarter, but humans are smarter than computer. Humans ka jo brain hai वो कहीं ज्यादा फास्ट और कहीं ज्यादा मैसेजेस जो हैं हमारे अपने अंदर स्टोर कर लेता है, सेव कर लेता है। कंप्यूटर से कहीं ज्यादा स्मार्ट है हमारा ब्रेन, राइट? आवर ब्रेन सेंड मैसेजेस टू ऑल पार्ट्स ऑफ बॉडी, बिकॉज हमारा जो ब्रेन है वो हमारे बॉडी के तमाम पार्ट्स को मैसेजेस सेंड करता है, तो फिर वो मूव करते हैं, क्विकली सेंड करता है, नॉट एनी वेस्टिंग टाइम, इट्स सेंड टू म्यूजिक वेरी क्विकली, right? And its brain, it's send, this brain is send messages to all parts of body, and all body parts will work. kya karte hain par tamam body parts jo hain wo active ho jate hain, kaam karne lagte hain, unhe pata hota hai ki ab unhe kya karna hai, right? And the it is the major part of our body, of our brain, it's called cerebrum, right? इसके तीन पार्ट्स होते हैं, सेरिब्रम, सेरिबेलम, सेरी ब्रेन स्टेम। इट इज अ ब्रेन, इट हैज थ्री पार्ट्स, बट द बिगेस्ट पार्ट ऑफ आवर ब्रेन इज कॉल्ड सेरिब्रम, राइट? द बिगेस्ट पार्ट ऑफ आवर बॉडी, ऑफ आवर ब्रेन इज सेरिब्रम। इट इज डिवाइडेड इनटू टू हाफ पार्ट्स, it is, look at this, it is divided into two half parts. Math mein humne padha tha na, two half, half means two equal parts, right? It the brain divided into two equal parts, the cerebrum divided into two equal parts, right? Right side and left side, what? It's right side and left side, right side and left side part. Okay, right side helps us to identify colors. कोई भी कलर होता है हमारी आंखों के सामने जब आता है तो हम अब फौरन किस तरह से पहचान लेते हैं? How you identify any color from your brain? To help your brain. अगर आपका brain आपको help ना करे, foreign message send ना करे आपकी eyes को, तो आप कैसे उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं? वी कांट आइडेंटिफाई एनी कलर, आवर ब्रेन हैज अस टू आइडेंटिफाई एनी कलर, राइट? एनी कलर, एनी म्यूजिक, लाइक हमारा जो ब्रेन होता है, आवर ब्रेन सेंड मैसेजेस टू ऑल सेंस ऑल बॉडी पार्ट्स, ऑल सेंस ऑर्गन्स। तो जब हमारे ब्रेन में मैसेज सेंड करता है, ब्रेन हमारा मैसेज सेंड करता है तमाम सेंस ऑर्गन्स को, लाइक आईज को किया तो हमने ऑल कलर्स को आइडेंटिफाई कर लिया, और लाइक जब हमारे ईयर्स को इसने मैसेज सेंड किया, हमने कुछ साउंड सुना, इट्स म्यूजिक, इट्स अ सॉन्ग, राइट? इट्स दिस मूवी सॉन्ग या दिस कार्टून सॉन्ग, हम फौरन आइडेंटिफाई कर लेते हैं कि ये सॉन्ग जो है, ये म्यूजिक जो है, ये इस मूवी का है या इस
कार्टून मूवी का है राइट, तो इट हैज अस टू आइडेंटिफाई एनी म्यूजिक राइट एंड आइडेंटिफाई, इट हैज अस टू आइडेंटिफाई शेप्स लाइक द सन इज इन सर्कल शेप, लाइक अ पिज्जा इज लाइक एन ट्राइंगल शेप, दिस डोर इज लाइक अ रेक्टेंगल शेप राइट, द स्टार्स ऑन द स्काई दीज आर स्टार इन शेप, आर हार्ट इज हार्ट इन शेप, दीज ऑल आर शेप्स जो हम अपने माइंड से अपने ब्रेन्स की हेल्प से आइडेंटिफाई करते हैं राइट. जब मम्मा हमें पढ़ा रही होती हैं, कोई पिक्चर्स दिखा रही होती हैं, सो आर ब्रेन हैव्स अस टू रिमेम्बर, हम उन्हें याद रखते हैं कि हमारी मम्मा ने हमें ये पढ़ाया था राइट, कि हमें इस तरह से पढ़ाया था. ओके, ये हो गया हमारा राइट साइड ऑफ ब्रेन. ओके, इट्स राइट्स ऑफ right side of brain, it's identify colors, it help us to identify colors, right side of brain identify the music, and right side of the brain identify all shapes. Okay, and then now left side of brain helps us to solve all mathematical problems in study, helps in study and complete our homework. Understand? जितनी भी maths हमारी पढ़ाई से related चीजें होती हैं, remember रखने वाली, जिन्हें हमें याद रखना चाहिए, like हमारे syllabus, हमारा course, हमारी जो इस्लामी बातें होती हैं, नमाज वगैरह हम जो याद करके रखते हैं, उसकी सारी सूरह वगैरह जो याद करते हैं, इस्लामियत में हमारे जो कारी साहब हमें याद कराते हैं, वो सब कुछ, स्कूल की जितने भी हम study करते हैं, these all helps us left side of our brain. Understand? Left side of our brain helps us to complete our homework and all study, helps us in all study. Understand all of you? And also remember, the right side of your brain controls the left side of your body. The right side of your brain controls the left side of your body, and the left side of your brain controls the right side of the body. Yani ki right side of brain jo hai wo hamara left side of body ko control karta hai, aur jo right side brain hai wo hamari left side of body ko control karta hai. Understand all of you? The human body, parts of our body, internal parts of our body, external parts of body to aapko sabhi learn hai, ये वाले राइट बस. बट आज मैंने सबसे पहले आपको एक्सप्लेन किया है, वो है ब्रेन. ओके, नाउ लिसन टू मी, लिसन टू दिस क्लास एंड ओके क्लास. अब हम इंशाल्लाह कल काम करेंगे इस टॉपिक पे, इसके क्वेश्चन आंसर मैं कल करवाऊंगी. अच्छी तरह आप सुन लें एंड अंडरस्टैंड दिस टॉपिक ब्रेन. ओके, नाउ टेक केयर, अल्लाह हाफिज़.